सभी दोस्तों को नमस्कार। दोस्तों एक बार फिर से आपका न्यू वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कैंट का ये ग्रांड प्लस है, कैंट ग्रांड प्लस। सिर्फ कैंट ग्रांड प्लस ही नहीं, कैंट का कोई भी मॉडल आता है तो उसमें इस तरह का एक यहाँ पर वो ये लगा होता है। देखिए ये रीसेट करने का बटन है। ये रीसेट इसलिए किया जाता है कभी भी आपके आरओ में बीप का साउंड आता है या फिर वो कोई अलार्म सा इसमें बजता है तो उस कंडीशन में आपको इसकी फ़िल्टर किट चेंज करनी होती है और ये तीनों फ़िल्टर इसके अंदर चेंज होते हैं। उसके बाद फिर आपको यहाँ से रीसेट करना होता है और आपका आरओ चालू हो जाएगा। वीडियो कैसी लगी बताइएगा और सब्सक्राइब चैनल को अवश्य करिएगा।